हमारा यहाँ 24/7 हम यहाँ पे अवेलेबल हैं। कोई भी अगर ऐसा इंसिडेंट यहाँ पे होता है तो हमारी जो टीम है वो मॉर्निंग में, वेट में, नाइट में हर टाइम यहाँ पे मौजूद है। हर किसी किस्म का इंसिडेंट्स अगर हो जाए तो उसको हैंडल करने के लिए ये फुल फ्लैज्ड यहाँ पे मतलब हम अवेलेबल हैं। और जब से ये ऑपरेशन चल रहा है किस तरह एक्स्ट्रा अभी आपके पास यहाँ पे थोड़ी सी अलर्टनेस है? हाँ बिल्कुल एक्स्ट्रा अलर्टनेस है। हम अपनी ड्यूटीज़ के तौर पे बड़े पंक्चुअल, और हमारा जो मतलब हर तरीके से जो हमें एक फर्स्ट एड की रिक्वायरमेंट होती है वो हमारी किट अवेलेबल है। हमारा स्टाफ जो है मोबिलाइज्ड भी हम करते हैं आगे पीछे, और यहाँ पे भी अवेलेबल है 24/7 मॉर्निंग में, वेट में। जो जब से ये हालात ख़राब हुए तब से तो मतलब ज़्यादा ही हम कॉन्शियस हैं हर चीज़ के लिए।